तो हेलो गाइस, आज हम बना रहे हैं मटर पनीर की रेसिपी। हमने इसमें टमाटर, प्याज, लहसुन वहसुन, दही वही सबका वो मिक्स कर दिया है। तेल डाल के जीरा डाल के अब डालेंगे। ये हमने डाल दिया। ये देखिए गाइस, देखिए गाइस आपने इसमें डालेंगे मटर, फिर अब पनीर डालेंगे काट के। तो गाइस अब हम इसमें हमने हल्दी डाली, पिसा हुआ धनिया डाल दिया, लाल मिर्च, 1 चम्मच नमक, इसमें थोड़ा मसाला डाला, मटर पनीर का मसाला। अब इसका हम घुमाएंगे गाइस। अब हम इसमें पनीर ऐड करेंगे। अब गाइस हम इसको मिक्स करेंगे।